दोस्तों आज बात करेंगे इस जीडेक्स सिरप के बारे में। ये जीडेक्स सिरप डॉक्टर रेड्डी कंपनी का है और ये सिरप ड्राई कॉफ के लिए बेस्ट है। अगर आपको खांसी के साथ सर्दी हो रहा है और बहुत ज़्यादा नाक बह रहा है तो उसके लिए ये जीडेक्स सिरप बहुत बेस्ट है। डॉक्टर की पसंदीदा ये खांसी के सिरप है। ज़्यादातर ड्राई कॉफ में डॉक्टर ये रेकमेंड करता है, तो इसको लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। आपको अगर सर्दी है, गले में खराश है, एलर्जी कॉफ है तो उसके लिए ये बेस्ट है। खाने से पहले, लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें ये जीडेक्स सिरप।